हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo Y22 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप जो है स्क्रीन लॉकिंग साउंड सेटिंग को अपना डिसेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑफ कैसे कर सकते हैं। ठीक है, और ये स्क्रीन लॉकिंग साउंड सेटिंग जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है। ठीक है, सेटिंग पेज को ओपन करिए। सेटिंग पेज में आपको है ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये साउंड एंड वाइब्रेशन, इसे आपको सेलेक्ट करना है। इसके अगले पेज में आपको जो है ना नीचे की साइड में आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये स्क्रीन लॉकिंग साउंड का। ठीक है, इस ऑप्शन के ठीक सामने आपको ये जो बटन दे रखा है ना, इस बटन को आपको टैप करना है। तो ये बटन आपका ब्लैक कलर में ऑफ हो जाएगा, यानी कि आपकी ये सेटिंग इस तरीके से डिसेबल हो जाएगी। ठीक है, अब ये सेटिंग जो है ना डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को लॉक करेंगे ना, तो आपका मोबाइल फ़ोन कोई भी साउंड क्रिएट नहीं करेगा, किसी भी तरीके की आवाज़ नहीं होगी जब भी आप मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को लॉक करेंगे तो। और जब आप अपने फ़ोन की स्क्रीन को अनलॉक करेंगे ना, तो भी आपका किसी भी तरीके का साउंड क्रिएट नहीं होगा। ठीक है, ये सेटिंग जो है ना डिसेबल करने के बाद ये सेटिंग इस तरीके से काम करेगी आपके फ़ोन में। अब मैं आपको इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ। आपको करना है क्या है, अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है स्क्रीन लॉकिंग साउंड। ठीक है, जो सेटिंग का नेम है ना, यहाँ पर आपको पूरा टाइप कर देना है इस तरीके से। तो आपको जो है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन शो हो जाएगा। यहाँ पर जो है ना आपको एक बात का और ध्यान रखना है कि जब भी आप ये सर्च बार में सेटिंग का नेम आप टाइप करते हैं ना यहाँ पर, तो आपको स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करनी है। अगर आप स्पेलिंग मिस्टेक यहाँ पे करेंगे ना, तो आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन दिखाई नहीं देगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो चलिए वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। जब ये नीचे की साइड ऑप्शन शो हो जाएगा ना, इसे आपको सेलेक्ट करना है। ठीक है, इससे क्या होता है, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्टली सेटिंग पेज में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को हाईलाइट करता है इस तरीके से। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका भी बता दिया है इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।